हेलो भाई, अस्सलाम कैसे हो? बहुत अच्छा हूँ। तो देख सकते हो मेरा गैरेज में स्वागत है आप सभी का। तो देख सकते हैं ट्यूबलेस का पंक्चर कैसे बनाता है, देख सकते हैं हम। पहले इसको छेदा कर दिए हम, छेदा हो गया भाई। आप इसको पलटा को यहाँ पर दिखा दिए। उसके बाद इसमें सोल्यूशन डालना पड़ता है, लीकेज ना करे हवा, लीकेज ना करे। इसमें सोल्यूशन डालने के बाद इसको लगा देना है। इसको यहाँ पे लगाने के बाद इसको ऐसे निकाल देना है। उसके बाद ऐसे घुसा देना है। तो देख सकते हैं हम पंक्चर बना चुके हैं। तो ये जानने के लिए सीको ऐप डाउनलोड करें, बंद है।